साउंड ऑफ हेवी रेन आउटसाइड, डिस्टेंट थंडर। मैंने फोन उठाया। रात के 3 बजे, अननोन नंबर। फोन लगता है, एक आवाज। क्या तुम अकेला हो? सडन साइलेंस। दिल जोरों से धड़कने लगा। कौन हो? पूछा मैंने। कोई जवाब नहीं, बस एक हल्की सी सांस लेने की आवाज। मैंने कॉल कट कर दी। सोचा कोई प्रैंक होगा। अगली रात फिर कॉल, वही नंबर। इस बार मैंने डरते डरते फोन उठाया। तुम्हारे पीछे देखो। डोर क्रीक। गर्दा घुमाई। कमरे का दरवाजा थोड़ा सा खुला था। मैं तो सोने चला गया था। उसमें से एक गहरी काली परछाई दिख रही थी। वो हिल नहीं रही थी, बस देख रही थी। फुटस्टेप्स, फेंट, स्लो। मैं चीखना चाहा, पर आवाज नहीं निकली। फोन अब भी कण पर था। वो ही आवाज बहुत धीमे से बोली, मैं तो कब से यही हूं। तुम अब आए हो। विस्पर, फेडिंग। मैंने फोन गिरा दिया। वो परछाई, उसकी आंखें चमक रही थी। फिर सब शांत हो गया। फोन अब भी जमीन पर पड़ा था। स्क्रीन पर लिखा था, मिस्ड कॉल। Sound of rain stops abruptly, leaving an eerie silence.